ने सुजुकी वालों से भी ट्यूनिंग करवाई है, लेकिन उन्होंने सेट सेट की है 1 किलोमीटर का फ़र्क, मतलब 12 देती है मैक्सिमम नॉन पे। जो गाड़ी मसला है ना, सेट वही नहीं। ना। तो ये आप चेक करें इसको, अपने हाथ मुबारक लगाएं इसको। गाड़ी तो जिसे बोल देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज की मेरी जो वीडियो है वो टोयोटा पासो 2017 मॉडल है, उसके ऊपर है। ये गाड़ी चलते चलते बैठ जाती है, जैसे कि आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हो, ड्राइव करने के बाद रुकने के बाद आप एक्सीलेटर गाड़ी को दें तो गाड़ी ये बिल्कुल चलती ही नहीं है। आप पूरा एक्सीलेटर दबा देते हैं, गाड़ी पिक लेती नहीं है। तो गाड़ी वालों ने क्या डायरेक्ट कन्वर्टर भी इसके चेंज करवा दिया, बहुत सारे काम करवाए। फॉल्ट वहीं का वहीं है। ये फॉल्ट कुछ टाइम मेरे पास पहले भी आया था, मगर मैंने इसकी वीडियो नहीं बनाई। तो आज दोबारा आया है यही फॉल्ट, तो मैंने बनाई है वीडियो। इस फॉल्ट को ठीक करेंगे और आपके साथ शेयर करूँगा इस फॉल्ट को कि ये जब मसला आता है तो क्या वजह होती है। तो देखें वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो। ये है जी गाड़ी 2017 मॉडल 500 और 1000 सीसी है। इसका 1KR इंजन लेटेस्ट मोटर वाला है। इस गाड़ी की बहुत अच्छी एवरेज होती है और बहुत ही आरामदेह गाड़ी है, और गाड़ी से इसकी स्टार्ट है और इसमें कोई इंजन साइन भी नहीं आ रहा, और इस टाइम गाड़ी एक्सीलेटर भी ठीक ले रही है। आया फॉल्ट क्या है, क्या वजह है, ये पिक क्यों छोड़ दिया, चेक करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने इसके स्पार्क प्लग खोल लिए थे और देखें टेबलेट कवर की क्या हाल है। ये सारा लीक कर रहा है, और ये है जी इसका EGR वॉल्व, एग्जॉस्ट गैस री सर्कुलेशन करना इसका काम है। और ये है थोड़ा बॉडी इसकी, ये हमने खोल ली है, ये भी काफ़ी गंदी है। और जो इसकी एग्जॉस्ट गैस जहाँ से आती है वो जगह भी काफ़ी गंदी है, और इनटेक भी इसका काफ़ी चौक है। ये चीज़ें तो हम लोग हर दफ़ा चेक करते ही रहते हैं। और ये हैं इसके फ्यूल इंजेक्टर, हर एक सिलेंडर के 2 फ्यूल इंजेक्टर हैं। और ये है जी इसके स्पार्क प्लग NGK के लगे हुए हैं, एक तो बिल्कुल लीक है, और ऊपर से इसको मार के इसकी टिप को, तो गैप को जो है वो कम किया हुआ है। और ये है इसकी इग्निशन कोयल। तो इग्निशन कोयल जो इसके हैं 2 ठीक हैं, और एक जो इग्निशन कोयल इसकी है उसकी हालत ज़रा बुरी है, क्योंकि टेपट कवर जैन लीक है, जिसकी वजह से प्लग के ऊपर भी ऑयल आ रहा है और इंजन कोयल के अंदर भी ऑयल जा रहा है। ये 3 सिलेंडर गाड़ी है। 3 सिलेंडर गाड़ी के अंदर एक सिलेंडर भी सही काम ना करे तो गाड़ी पिक लेती नहीं है। तो जो स्पार्क प्लग के हिसाब से तो फ्यूल मिक्सचर ठीक है इसका, पर फिर भी हम इसकी एक एक चीज़ चेक करेंगे। कैटालिटिक कन्वर्टर गाड़ी वालों ने चेंज करवा दिया, नया लगवा दिया, उसके बाद ये मसाल नहीं है। और काफ़ी कहते हैं मैंने खर्च किया इसके ऊपर, बात बनी नहीं है। ट्रांसमिशन ऑयल चेक किया है, ये बिल्कुल ओके है, और गाड़ी वालों ने चेंज भी करवाया है। और ऑक्सीजन सेंसर हम खोलते हैं और कैटलाइटिक की जो पोजीशन है वो चेक कर लेते हैं। जब भी आपके पास गाड़ी आए कि हमने सारा काम किया हुआ है, आप वही चेक लाजमी कर लें। ये इसका ऑक्सीजन सेंसर है, काफ़ी गंदा है, और कैटलाइटिक भी इसका काफ़ी जो है वो गंदा है, मगर सुराख सही नज़र आ रहे हैं। इसको भी एक दफ़ा करीब हम दोबारा कर लेंगे। मगर जो फॉल्ट है मैं बताऊंगा आपको, मगर आपने शुरू में क्या क्या चीज़ें चेक करनी है फॉल्ट तक पहुंचने के लिए। अब हम इसका जो फ्यूल फिल्टर है ये बाहर निकालेंगे, पंप पूरा ये बाहर निकाल लिया है चेक करने के लिए। फ्यूल इंजेक्टर और फ्यूल पंप ये लाजमी चेक किया करें, इससे गाड़ी की पिक में बहुत बहुत फ़र्क पड़ता है, और फ्यूल एवरेज गाड़ी की बहुत अच्छी हो जाती है। और इस गाड़ी के तो जो फ्यूल इंजेक्टर है उनकी हालत देखना क्या सूरत हाल है। पहले हम चेक कर लेते हैं इसका फ्यूल पंप का फिल्टर, उसकी क्या पोजीशन है।
मेरे ख्याल में तो हमने आज आज हमने ही खोला है इसको, इससे पहले पता खोला होगा नहीं, पता नहीं, बहरहाल लग तो ऐसे ही रहा है। जो इसका स्टेनर है, जाली जो है फ्यूल पंप की, ये भी काफ़ी गंदी है, बस नज़र आ रही है आपको। तो पहले ये उतार लेते हैं, फिर फ्यूल पंप मोटर निकाल लेते हैं, फिर हम फ्यूल पंप जो फ्यूल फिल्टर है बड़े वाला, ये चेक कर लेते हैं तसल्ली के साथ कि सूरत हाल क्या है इसकी, गंदा है भी या नहीं, वैसे ही खोल लिया। तो इस गाड़ी का हम एक एक चीज़ चेक करेंगे, क्योंकि उन्होंने बहुत काम करवाया है। और जैसे ही प्रेशर दिया है इसको हवा का फ्यूल फिल्टर को, तो कचरे से ये भरा हुआ है, कार्बन से बिल्कुल ये भरा हुआ है, और फिल्टरलेस का चोक है, ये हम साफ़ कर लेंगे। और ये देखें जी, इसके फ्यूल इंजेक्टर 6 के 6 की क्या सूरत हाल है। ये भी ज़िंदगी में आज फर्स्ट टाइम खोले हैं, बिल्कुल ये भी चोक है। इसके 6 फ्यूल इंजेक्टर होते हैं, कभी ये 6 काम करते हैं और कभी ये 3 काम करते हैं। ये देख रहे हैं आप, जहाँ फ्यूल इंजेक्टर लगे होते हैं उस जगह की क्या हालत है, कार्बन से भरी हुई जगह है। फ्यूल जहाँ आता है, जहाँ से जाता है, फ्यूल पंप से आता है, फ्यूल फिल्टर से होकर फ्यूल इंजेक्टर में आता है, ये चीज़ें तो बिल्कुल A1 होनी चाहिए। EFI गाड़ी है, इलेक्ट्रिक फ्यूल इंजेक्शन। अब आते हैं जी फॉल्ट की तरफ। ये देखिए, जहाँ पे EGR की लाइन का बड़ा पाइप लगा होता है, जो इनटेक को एग्जॉस्ट गैस फ्राहम करता है, उस जगह पे आप देखें तो मट्टी भरी हुई है, और पूरे का पूरा ये ब्लॉक है और बंद है। इसको हम खोलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं इनटेक को खोलते हैं, बाहर निकालते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि पोजीशन क्या है ये इसकी इनटेक के एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन के रास्ते की क्या पोजीशन है। ये तो बिल्कुल चोक है, बिल्कुल बंद है, ये है इसका मेन फॉल्ट। मगर आप ये देखें कि आपने इसके फ्यूल इंजेक्टर भी चेक करने हैं, तो फ्यूल पंप भी चेक करना है, कैटालिटिक कन्वर्टर भी चेक करना है। जब तक सब चीज़ें ओके नहीं होंगी, पिक नहीं बनेगी एक चीज़ से। और ये है इसका टैबलेट का वर्जन, देख रहे हैं आप, बिल्कुल क्रैक है, लीक है, ये लाजमी आप लोग चेंज करें, लाजमी। और ये इसका फ्यूल फिल्टर स्टेनर और फ्यूल पंप का फ़िल्टर, ये सारा मुकम्मल साफ़ हो गया है। ये भी हम जोड़ देंगे। ये माशाल्लाह हमने हमने जोड़ दिया, इसको मुकम्मल फिट कर दिया है। ये इस टाइम तैयार है, ये माशाल्लाह तैयार है। और ये हमने इसका इनटेक खोल के बाहर निकाल लिया है। ये देखें, बिल्कुल अंदर से बिल्कुल कार्बन से भरा हुआ है। और आप ये देखें, इसके एजिया लैंड जहाँ लगी होती है उस जगह पे मट्टी से भरा हुआ है, और ये सारी मट्टी इन जो इसकी इनटेक की जो रास्ता है वहाँ आ रही है। और गाड़ी को कभी-कभी एयर लेने में मसला आता है, एयर कम इस इंजन को मिलती है, जिसकी वजह से ये घुट जाती है और बैठ जाती है। इसको हम साफ़ करेंगे। और ये हमने 6 के 6 इसके फ्यूल इंजेक्टर अल्ट्रासोनिक के ऊपर लगा लिए हैं। अब हम इनको अच्छी तरीके से अल्ट्रासोनिक करेंगे। ये देख रहे हैं, मैंने इस गाड़ी के लिए इंजेक्टर की वायरिंग तैयार की हुई, ग्रिप लगाए हुए हैं, क्योंकि जो आप मशीन के साथ ग्रिप आते हैं, इन इंजेक्टरों में फिक्स नहीं होते। तो गाड़ी का सामान भी माशाल्लाह आ गया है, कैटालिटिक कन्वर्टर भी आ गया, क्लीनर इसका कैट वाश भी मंगवा लिया है। और इसका जो स्पार्क प्लग है SC16HR11 स्पार्क प्लग डेंसो के ओरिजिनल यही मंगवा लिए। ये NG के लगे हुए थे पहले, और ये लीक हैं, ख़राब हैं, इसलिए नए स्पार्क प्लग मंगवा लिए हैं, ये हम चेंज कर लेंगे। फ्यूल फिल्टर गंदा, फ्यूल इंजेक्टर जो है इसके बिल्कुल ही बंद हैं, कार्बन से भरे हुए हैं, प्लग इसके सही नहीं है, और इसका इनटेक बिल्कुल बंद था। ये देखें, अभी हमने साफ़ कर दिया, बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गया। और ये देखिए जी, लैन यहाँ लगी होती है जहाँ मट्टी मट्टी थी, हमने बहुत कार्बन इस गाड़ी से निकाला है। वीडियो में नहीं दिखाया आपको, बहरहाल शो कराया आपको। नहीं, और बहुत बुरी हालत थी। और ये टैबलेट का वो जैन नया आ गया है, ये हमें चेंज कर लेंगे। इस गाड़ी में जो चीज़ें चेंज की हैं वो हमने की हैं जी,
स्पार्क प्लग और टेम्पर्ड कवर जैन बस, और बकाया चीज़ें हमने क्लीन की हैं। कैट वाश मंगवाया है और इसका कार्बन क्लीनर मंगवाया है, क्योंकि कार्बन क्लीनर इसलिए मंगवाया है कि इनटेक की बहुत बुरी हालत थी। तो अब हम इंजेक्टर जो है अल्ट्रासोनिक हो गए हैं, इनको हम फ्लो टेस्ट पे भी लगा लेंगे और इनका स्प्रे टेस्ट भी चेक कर लेंगे अच्छी से, और लीक टेस्ट भी हम इनका चेक कर लेंगे तसल्ली से। ये जब इंजेक्टर मैंने पहली दफ़ा खोले तो इनके ग्रिप जो हैं बहुत ही पतले और बारीक होते हैं, जो हमारी मशीन की जो वायरिंग है उसमें फिक्स आते नहीं हैं। मगर मशीन के साथ वायरिंग आती हैं, पिनें आती हैं, वो आप लगा सकते हैं। मगर मैंने इनके 6 6 ग्रिप जेन्युइन मंगवा के तो वायरिंग मैंने बनवा ली, ताकि नेक्स्ट मुझे मसला ना हो। देखिए माशाल्लाह स्प्रे टेस्ट हो रहा है और सब सेम के सेम ही आ रहे हैं माशाल्लाह। सबका लेवल सेम का सेम ही आ रहा है और बहुत ही कम ये फ्यूल लेते हैं, इसलिए ये फ्यूल एवरेज इस गाड़ी की बेहतर होती है। और कम फ्यूल लेने की वजह से अगर इसकी फ्यूल फ़िल्टर गंदा होगा तो फ्यूल सही नहीं मिलेगा, तो ये स्प्रे का सही करते नहीं हैं। फिर इसकी एयर अच्छी ना हो, एक एक कैटलिटिक बंद हो, फिर इस सब चीज़ें देखनी पड़ती हैं पिक के लिहाज से कि कहाँ फ़ॉल्ट आ रहा है। तो ईजीआर इस गाड़ी का मुकम्मल चेक किया करें, एक-एक चीज़ तसल्ली किया करें, ताकि आपको इस गाड़ी के फ़ॉल्ट दूर करने में आसानी हो। तो ये माशाअल्लाह जी इसका स्प्रे टेस्ट हो रहा है फ्यूल इंजेक्टर का। फ्यूल इंजेक्टर इसके ओके है माशाअल्लाह। जब तक फ़ॉल्ट नहीं मिलता तो जान अटकी होती है, यार क्या हो सकता है, कहाँ हो सकता है, सब काम करवा लिया है, अब इस गाड़ी में क्या मसला है? तो जैसे ही कोई फ़ॉल्ट मिलता है तो मैं वीडियो बनाना शुरू कर देता हूँ और आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले मैं फ़ॉल्ट ट्रेस कर लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं प्रॉपर वीडियो स्टार्ट करता हूँ एक-एक चीज़ आपके साथ शेयर करने की, ताकि आपके नॉलेज में इज़ाफ़ा हो जाए। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको सपोर्ट करें, शेयर करें, ताकि ये इन्फॉर्मेशन और लोगों तक भी जाए। ये माशाअल्लाह जी स्टेटस भी ठीक है इसका और बिल्कुल लेवल है इसके फ्यूल इंजेक्टर, बिल्कुल ओके है फ्यूल इंजेक्टर इसके। 6 के 6 हमने लगाए हैं और उनको सही टेस्ट किया है इसको। पहले अल्ट्रासोनिक की अच्छी तरीके के साथ फिर टेस्ट किया है। आज गाड़ी आई है हमारे पास 2007 मॉडल विड्स 1300 सीसी, उसके हमने 2 दफ़ा इंजेक्टर अल्ट्रासोनिक किए हैं, फिर जाके कहीं उनके वो बेहतर हुए हैं। ये माशाल्लाह एक दफ़ा किए हैं और ये बेहतर हो गए हैं। जी माशाअल्लाह। अच्छा जी, ये आई थर्ड बॉडी इसकी, देखें बिल्कुल कार्बन से भरी हुई है। तो या वो गाड़ी वाले कहते हैं सारा काम कराया, तो समझ आती नहीं है कि सारा गाड़ी की क्या हाल है, सूरत-ए-हाल प्लगों की क्या है। फिर एक और चीज़ स्पार्क प्लग का जो रेडियम स्पार्क प्लग है, उसके गैप को ऊपर-नीचे मत किया करें। रेडियम स्पार्क प्लग का जो गैप होता है, वो जेन्युइन सेटिंग के साथ आया होता है, उसको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, उसके गैप जो है कम हो गया है, तो प्लग चेंज करें, सबसे बेहतरीन हाल ये देखिए, छाटा बड़ी साफ़ होगी माशाअल्लाह। अब ये ईजीआर लैन, ईजीआर लैन अभी मैं दिखा रहा हूँ, मगर मैंने इससे सारा कार्बन निकाल दिया है पहले ही। अक्सर काम कर होते हैं तो वीडियो बनती नहीं है। ये लाइनें भरी हुई थी कार्बन के साथ, बिल्कुल ब्लॉक थी। ये इसका ईजीआर वाल्व है, ये मैंने साफ़ कर लिया है और एक-एक चीज़ अच्छी तरीके से फिक्स कर ली है। अब हम इसके फिट करेंगे फ्यूल इंजेक्टर, कॉमन रेंज में लगा दिए हैं, इसका एक-एक रिंग चेक कर लिया है अच्छे का अच्छे का, कोई रिंग ख़राब ना हो, कोई रिंग लीक ना हो, ताकि फिटिंग के दौरान कोई रिंग लीक करे, एयर लीक करे तो उससे बड़ा मसला आता है। फिर दोबारा गाड़ी खोलनी पड़ती है और इसको सिर्फ टेम्पर्ड कवर खोल के फिर जाके ये खुलता है, इसके निकलते हैं फ्यूल इंजेक्टर। एक-एक चीज़ खोलने के लिए 10 चीज़ें खोलनी पड़ती हैं। आम 1 के आर की ईजीआर लाइन जो होती है, वो होती है इनटेक के आगे लगी होती है। इसका ईजीआर इस मॉडल का ऊपर ही इंजन के टेम्पर्ड कवर के ऊपर साथ ही लगा होता है, फ्यूल इंजेक्टर के ऊपर लगा होता है और ये लाइन फिक्स होती है इसकी सारी। ये माशाल्लाह फ्यूल इंजेक्टर लगे अपनी जगह पे बैठ के इसी के साथ सही फिक्स हो गए हैं। अब हम इनके जो काबले हैं अटैच कर लेंगे।
जब फॉल्ट मिलता है तो बड़ी खुशी होती है। अब हम सारी इसकी फिटिंग मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह। अब करते हैं जी कैटलाइटिक लिमिटर साहब, और ये देखें ये ईजिया लाइन जा रही है कैटलाइटिक से होके, यहाँ सीधी कैटलाइटिक से होके ये यहाँ पे आती है ईजिया लाइन। ये एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन है, यहाँ जाके ईजीआर में आती है। ये देख रहे हैं, ये ईजीआर में आती है, फिर यहाँ से लग के सीधा जाती है इनटेक के अंदर एग्जॉस्ट गैस। एक तो एग्जॉस्ट गैस मिलती है इनटेक के ज़रिए इंजन को, फिर थोड़ा सा टेम्परेचर मिलता है, और गाड़ी की पिक में ये बहुत सपोर्ट करता है, और फ्यूल एवरेज में। और ये माशाल्लाह जी इसका कैटलाइटिक किलोमीटर साफ़ हो गया, नीट एंड क्लीन हो गया। पहले ही बेहतर था मगर मज़ीद हमने साफ़ कर दिया कैट वाश लीवर के साथ, बिल्कुल साफ़ हो गया माशाल्लाह। अभी ये 40,000 किलोमीटर तक ये गंदा नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला, इसको दोबारा खुलाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए सारा कार्बन नीचे निकल आया, सारा पूरी ट्रे भरी गई है। ये ऐसे जी ऑक्सीजन सेंसर 1 ये हमने साफ करके लगा दिया है, और जो 2 है वो साफ़ था, हमने उसको नहीं खोला। जो ऑक्सीजन सेंसर 2 होता है वो साफ़ होता है, हम लोग नहीं खोलते, वो लगा रहता है। फिर ये माशाल्लाह काम सारा मुकम्मल हो गया। अब हम जो इसका ऑक्सीजन सेंसर है इसको टाइट कर लेते हैं। हमने गाड़ी स्टार्ट की थी, फिर बंद की थी, और बैटरी की वायर उतारी है थ्रॉटल रीसेट करने के लिए, क्योंकि थ्रॉटल बॉडी हमने बाहर निकाली थी। ये सारा काम मुकम्मल हो गया माशाल्लाह। ये एक एक चीज़ जगह पे लगी है, सही फिक्स की है, ताकि कोई चीज़ भी लूज़ ना हो, हर चीज़ हिसाब के साथ टाइट हो। और ग्रिप तो वायरिंग के लम्बी में चेक की है। ये माशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट है। हमने गाड़ी को उसके बाद ड्राइव भी किया है, टेस्ट भी किया है, गाड़ी को एक लंबा चक्कर भी लगाया है, और गाड़ी देख रहे हैं एक्सीलेटर बिल्कुल ईजी ले रही है। तो वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि आपको हर अच्छी वीडियो मिलती रहे। नमाज 5 टाइम क़याम करें, दूसरी पढ़ें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।